तो हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आप जानते हैं हमने फ़र्स्ट व्लॉग बना लिया था, तो अब हम आए अपने सेकंड व्लॉग की जानिब। हमने फ़र्स्ट व्लॉग अपने चैनल 3 कैप्टन पर अपलोड कर दिया है, तो आप जल्दी जाकर देखो। अगर नहीं देखा है तो भाई आप जाकर जल्दी से देखो, जल्दी देखो भाई। लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो अपने यारों दोस्तों में, सब में, ठीक है। तो अब हम आए हैं भाई अपने सेकंड व्लॉग की जानिब, तो आपको बहुत मज़ा आएगा। आते हैं, चलते हैं अपने 3 के पास। अभी मजा आएगा ना भिड़। तो अब हम जा रहे हैं अपने 3 कैप्टन के पास मिलने हैं। हाथ ये देखें, ये क्या कर रहा है इधर। हाँ तो भाई क्या कर रहे हो आप इधर? मैं आज आपको अपने परिंदों का सेटअप के बारे में आपको, इसके पास परिंदा भी है, समझ रहे हो? ठीक है, समझ रहे हो ना? आज जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा अपने परिंदे का सेटअप। तो आपके पास परिंदे भी हैं? जी परिंदे हैं, वो अभी आपको मैं दिखाता हूँ। ये मैं मटकी साफ़ कर रहा हूँ जिस पे ये परिंदे रहते हैं। मटकी साफ कर रहे हैं, दिखाते हैं मटकी। ये मटकी देख लें आप, ये एक्स्ट्रा मटकी रखी हुई है। तो इनके पास एक्स्ट्रा मटकी भी है सही। तो अभी आप क्या करने जा रहे थे? अभी मैं, हाँ, ये मटकी लगाना था मुझे, मटकी सफाई करके। मटकी कहाँ लगाना था ये तो बताना है ना। ये तो मैं पिंजरे में लगाना था। अच्छा, तो गाइस आप लोग चले हमारे सेटअप के जाने। सबसे पहला सेटअप ये है हमारा, सोनो फिंच है और क्या है? सोनो फिंच, और इस पर कुछ एग्जीबिशन भी है, वो भी रखे हैं। चले आप दिखा दें हमें। ये आप जूम करके दिखाएं हमारे सब्सक्राइबर को और व्यूअर्स को। ये देख सकते हैं आप, ये छोटे छोटे परिंदे, खूबसूरत भी है, लुक भी अच्छा देता है। तो अब हम देखते हैं दूसरे परिंदे को। आए भाई, आए। आप दूसरे परिंदे की तरफ चलें। ये भी वही है? इसकी जो इंट्रो देगा वो मेरे बड़े भाई देंगे। अच्छा, तो आपके बड़े भाई भी हैं? हाँ, बड़े भाई देंगे। तो चलें भाई अपने बड़े भाई, बाकी चलें। नेक्स्ट वीडियो में आपको इसकी प्राइस वगैरह के बारे में बताएंगे, वो मेरे छोटे भाई देंगे, ठीक अच्छा, है। तो चलें भाई। अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसा है? आपको मैं अभी अपने एक तोते के पास लेके चलता हूँ जो हमने पाल रखा है। उसका नाम है लोटिनो। ये अमूमन पीले रंग का होता है, जैसा आप देख सकते हैं पिंजरे के अंदर। और इसमें आपको पीले रंग के तोते के साथ साथ आपको ग्रीन रंग का लव्बर्ड भी नज़र आ रहा होगा, ठीक है। तो ये सारे तोते एक ही फैमिली से बिलोंग करते हैं। और अभी सर्दियां हैं, सर्दियों में इनका ब्रीड का सीज़न होता है, जिसकी वजह से इसमें मटकियाँ लगी रहती है। ये साल में 4 मरतबा ब्रीड कर रहा होता है। गाइस, वो जो मटकी निकाल के सफाई कर रहा था मेरा भाई, वो फिंचेस की मटकियाँ हैं। अभी अमूमन हमने इस वजह से उसे बाहर निकाला हुआ है ताकि हम उसे साफ़ सुथरा कर सकें। और अभी फिंच का नया ब्रीड आया, ठीक है, तो उनके बच्चों को पालने के लिए हमने मटकी निकाल दिया ताकि वो अंडे बच्चे ना कर सके, अपने बच्चों पे तवज्जो दे सके। बच्चे जब बड़े हो जाएंगे तो उसके बाद हम दोबारा इसके अंदर मटकियाँ वो लगा देंगे। चलेगा, आपको एक परिंदे की तरफ लेके चलता हूँ जो हमने पाल रखा है। उसको डव, उस परिंदे का नाम है डव। आइए चले देखते हैं। ये नीचे तो गाइस, अभी हमारे पास जो डव पड़ा हुआ है वो ये सारे यहाँ पर छोटे से पिंजरे के अंदर रखे हुए हैं, ठीक है। अभी हमने इन्हें साथ इसलिए रखा हुआ है कि इनका भी अभी इस दफ़ा ब्रीड आया हुआ है, ठीक है। और ये बहुत ज़्यादा ब्रीड कर रहे होते, इस वजह से हमने इसे थोड़ा सा, क्या नाम है, थोड़ी देर के लिए इन्हें रेस्ट के लिए यहाँ पर एक साथ रखा हुआ है। कुछ दिन बाद ये सारे सब सेट हो जाएंगे, तो उसके बाद हम दोबारा इसे अलग अलग पिंजरों में रख देंगे। रखने के बाद जोड़ा लगा के रख देंगे, उसके बाद ये अंडे बच्चे करेंगे, ठीक है। ये जो हमारे पास यहाँ पर जो फिंच आपको नज़र आ रहा है, ये सारे फिंच, ये देखिए, ये और ये जो फिंच है, ये सनो फिंच है। कौन से? सनो, इसे सनो वाइट कहा जाता है फिंच। यह अमूमन कॉमन फिंच से मुख्तलिफ होते हैं और इनकी प्राइस भी अलग डिफरेंट होती है, ठीक है। अमूमन बहुत सारे लोग इसे ज़्यादा पालना पसंद करते हैं। तो गाइज़, ये मैंने आपको चंद परिंदे अपने एफडी के दिखाए हैं, ठीक है। और भी हमारे पास
2-3 परिंदे हैं, इसके अलावा हमने पाल रखा है, तो उसे हम अगले नेक्स्ट वीडियो में आपको उनको भी दिखाएंगे और साथ साथ इन सारे परिंदों की प्राइस भी आपको बताएंगे। वो मेरा एक तीसरा छोटा भाई है, उसे परिंदों के बारे में, प्राइस के बारे में पता है, ठीक है। बाकी आज के लिए इतना ही वीडियो, ठीक है। बाकी मेरे भाई का चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें एंड शेयर करें। चलें भाई, अगर किसी को लेना हो आपसे तो, अगर मुझे किसी से लेना हो जी तो वो रब्ता कर सकते हैं, वो हम आपको नंबर दे देंगे, आप डिस्क्रिप्शन में दे अगले देंगे। वीडियो में आपको नंबर और फुल डिटेल आपको बता देंगे। चले भाई, डन हो भाई। हमने आपको दिखाया अपने कैप्टन के परिंदों के बारे में, आपको दिखाया और हमने बताया भी ये भाई कि हमारे कैप्टन के पास परिंदे वगैरह बहुत, अगर आपको लेना हो तो हम अगले वीडियो में, जैसा कि कैप्टन के भाई ने बताया कि अगले वीडियो में हम बताएंगे उसकी प्राइस के बारे में। और भी परिंदे हमारे कैप्टन के पास भाई, वो आपको हम अगले नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा। तो अभी हमारा कहीं जाने का प्रोग्राम बन रहा है, तो इंशाल्लाह नमाज के बाद हम आपको जहाँ जाएंगे तो आपको हम दिखाएंगे, ठीक है। तो आप कहीं जाइएगा नहीं, इधर ही रहिएगा।